एक गांव में एक मेहनती किसान रहता था। उसके आंगन में एक मुर्गी रहती थी जो रोज अंडा देती थी। किसान रोज उसे प्यार से दाना डालता। एक दिन किसान ने देखा कि एक कबूतर घायल होकर खेत में गिरा है। किसान उसे घर लाया, पानी दिया और उसकी मरहम पट्टी की। कुछ दिनों बाद कबूतर ठीक हो गया और उड़ गया। अगले दिन वही कबूतर किसान के खेत में अच्छे बीज गिरा गया। उन बीजों से फसल बहुत अच्छी हुई। किसान समझ गया, मेहनत और दया दोनों का फल मीठा होता है।